ओम जी, आइए इस वीडियो में जानेंगे हिचकी को तुरंत कैसे बंद करें। देसी टोटका, घरेलू नुस्खे क्या है, हाउ टू स्टॉप हिकअप्स इन हिंदी। बच्चों को भी यदि हिचकी आती है कैसे बंद करें, आइए इस वीडियो में जानेंगे। 4 छोटी इलायची छिलका सहित लेकर कूट लें, उसे 500 ग्राम या 1.5 गिलास पानी में डालकर उबालें। जब लगभग 1/3 पानी शेष रहेगा उतार लें। किसी स्वच्छ कपड़े से छानकर पिलाने से तुरंत एक बार में ही हिचकी बंद हो जाती है। जादू के समान प्रभावशाली है, बहुपरीक्षित प्रामाणिक है। अथवा ताजे अदरक को छोटे छोटे टुकड़े कर दें और चूसने से पुरानी एवं नई तथा लगातार उठने वाली हिचकियां बंद हो जाती है। सभी प्रकार की असाध्य हिचकियां को दूर करने के भी यह अचूक औषधि है, ये भी प्रामाणिक है। अथवा सिर्फ उंगलियां कान में यदि दबा के रखेंगे, इससे भी किसी किसी को हिचकियां बंद हो जाती हैं। किसी एक प्रयोग करें, परंतु पहला नुस्खा या दूसरा नुस्खा बहुत प्रामाणिक परिचित है। बच्चों को यदि लगातार हिचकी आती है, बंद नहीं होती है, तो कुछ बूंद शहद चटा दें, इससे शिशु का, बेबी का हिचकी भी बंद हो जाती है। वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जाके जरूर लिखें। यदि मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जरूर एक बार सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करें। इसी तरह और भी अन्य चिकित्सा जानकारी के लिए मेरी दूसरी वीडियो देख ले, डिस्क्रिप्शन नीचे लिंक दिया गया है। यदि कुछ बीमारी संबंधित जानकारी चाहिए, कमेंट बॉक्स पर जाके लिख दे, कोशिश करूंगा आपको सही प्रामाणिक जानकारी देने के लिए। फिर मिलेंगे इसी तरह नई वीडियो के साथ। सभी को ओम नमस्कार, प्रणाम।